एक गांव में एक बच्चे के पास नीली तोता था और दादी के पास हरी तोता थी। दादी रोज अपनी तोता को तुलसी के पत्ते खिलाती थी। कुछ दिनों बाद तोता मीठी मीठी बातें करने लगा और सबको खुश करने लगा। बच्चा अपनी तोता को जल्दी मशहूर बनाना चाहता था, इसीलिए वो उसे ज्यादा मिर्च और मीठी गोलियां खिलाने लगा ताकि तोता ज्यादा बोले। लेकिन ज्यादा खिलाने से तोता बीमार पड़ गया और बोलना बंद कर दिया। बच्चा बहुत रोने लगा और समझ गया कि लालच और जबरदस्ती से कुछ अच्छा नहीं होता। उसी समय स्क्रीन पर लिखा आता है, अगर आप चाहते हैं सब ठीक हो जाए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करो।